दोस्तों आज हमारे पास है फॉगर मशीन। ये डीजल बेस्ड फॉगर मशीन है। इस टैंक में 2 लीटर कैपेसिटी का डीजल जाता है। यहाँ पे जब आप इसको ऑन करते हो तो यहाँ पे बुटेन का सिलेंडर लगता है पीछे, जिससे कि आपका फ्लेम यहाँ से निकलेगा। तो इसको कहते हैं कंबशन चेम्बर। तो कंबशन चेम्बर जो है, प्रॉब्लम ये था कि इसमें फॉग की जगह पे हीट बाहर आ रही थी। तो हमने इसको जब इसको खोलकर एग्जामिन किया तो हमने देखा कि यहाँ पर ये जो नेट्स है वो फटी हुई है, जिसकी वजह से कंबशन ठीक से नहीं हो पा रहा था और उसकी फ्लेम्स अंदर जलने के बजाय बाहर आ रही थी और फ्लेम्स बाहर की तरफ शूट हो रही थी। तो हम अभी एक काम करेंगे, इसको हम देखेंगे इसका रिप्लेसमेंट मिलता है या इसको हम रिपेयर कर सकते हैं। अगर ये काम हो जाएगा तो बाकी सब तो मुझे ठीक लग रहा है। तो जब हम इसका आगे काम बढ़ाएंगे तब हम और वीडियो अपलोड करेंगे। थैंक यू सो मच।